क्या हवाई जहाज़ में किया गया टॉयलेट सीधे ज़मीन पर आकर गिरता है? तो बच्चों के जैसा सवाल, लेकिन कभी न कभी आपके दिमाग में भी ये सवाल ज़रूर आया होगा। कई बुद्धिजीवियों का ये भी कहना होगा कि वो टॉयलेट अर्थ के एक्वेरियमेंट में आते आते अपने आप ही ख़त्म हो जाता है। लेकिन दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि हर एक हवाई जहाज़ के पास खुद का 2 गैलन का एक टैंक होता है जिसमें उस टॉयलेट को इकट्ठा किया जाता है, और जैसे ही हवाई जहाज़ लैंड करता है उसके बाद उस टैंक को खाली कर दिया जाता है। अब अगर अगली बार आपके सर पे पानी का टपका गिरे तो आप ये समझ लेना कि वो कम से कम हवाई जहाज़ से तो नहीं गिरा है। क्या इससे पहले तक आप ये बात जानते थे? और अगर नहीं जानते थे तो कमेंट्स करके बताना ना भूलिए।